प्रकृति के सबसे अजीबोगरीब आवाजों का पर्दाफाश। कभी ऐसी चिड़िया सुनी है जो वीडियो गेम जैसी आवाज निकालती हो? चलिए शुरू करते हैं। नंबर 3 पर हमारे पास है लायर बर्ड। ये एनक्यूएलची चिड़िया चेनसॉ से लेकर कैमरा शटर तक लगभग किसी भी आवाज की नकल कर सकती है। जरा सोचिए, आपकी आंख अलार्म की आवाज से खुले और वो आवाज हो एक चिड़िया की। नंबर 2 पर आता है ब्लैक थ्रोटेड लून। इस चिड़िया की भयानक चीख सुनकर ऐसा लगता है जैसे किसी डरावनी फिल्म से आ रही हो। हैलोवीन के लिए बिल्कुल सही है ना? और आखिरकार पहला स्थान जाता है व्हाइट बेल बर्ड को। इस चिड़िया की आवाज दुनिया की सबसे तेज आवाज होती है। ये एक छोटी चिड़िया है, लेकिन इसके फेफड़े किसी रॉक स्टार जैसे हैं। तो अगली बार जब आप बाहर हों तो ध्यान से सुनिएगा। हो सकता है आपको कुछ अद्भुत सुनने को मिल जाए। और भी अद्भुत नेचर फैक्ट्स के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें।